तो दोस्तों आपने सबसे पहले टिकटॉक वाली ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे वाले कोने में एक प्रोफाइल वाला ऑप्शन शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपने सिंपली से प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे अकाउंट जो है वो खुल के सामने आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे प्लस का आइकन शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपने सिंपली से प्लस वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने यहाँ से कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। तो दोस्तों मैं यहाँ से कोई भी वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक साउंड वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने सिंपली से साउंड वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे फेवरेट वाले साउंड यहाँ पे नहीं आए। तो दोस्तों आपने सिंपली से वापस चले जाना है। वापस आने के बाद दोस्तों आपने प्ले स्टोर वाले ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पे लिख देना है टिकटॉक। टिकटॉक लिखने के बाद दोस्तों आपने सर्च लगा देनी है। सर्च लगाने के बाद दोस्तों अगर आपके सामने अपडेट का ऑप्शन आ जाए तो दोस्तों आपने यहाँ से अपडेट कर लेनी है। अपडेट के बाद दोस्तों आपके सामने ओपन वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों टिकटॉक अपडेट करने के बाद भी आपके जो फेवरेट साउंड है वो ना आए तो दोस्तों आपने सिंपली से वापस आ जाए। तो दोस्तों आपने मोबाइल की सेटिंग खोल लेनी है। तो दोस्तों मैं मोबाइल की सेटिंग खोल लेता हूँ। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च बार का एक ऑप्शन शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपने सर्च बार में आ जाना है। आपने यहाँ पे लिखना है ऐप मैनेजमेंट का। दोस्तों आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा ऐप लिस्ट वाला। तो दोस्तों आपने ऐप लिस्ट वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने सर्च बार का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने यहाँ पे टिकटॉक लिख देना है। इसके बाद दोस्तों आपको टिकटॉक वाली ऐप शो हो जाएगी। तो दोस्तों आपने इसी ऐप पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आप थोड़ा सा यहाँ से नीचे आओगे। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा स्टोरेज वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा क्लियर स्टोरेज वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको ओके वाला ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपने वापस टिकटॉक पे चले जाना है। तो दोस्तों मैं वापस टिकटॉक पे आ जाता हूँ। टिकटॉक पे आने के बाद दोस्तों आपने अपने अकाउंट में चले जाना है। अकाउंट पे आने के बाद दोस्तों आपको 3 लाइन वाला एक ऑप्शन शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा सेटिंग एंड प्राइवेसी का। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपने नीचे आ जाना। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे रिपोर्ट आ प्रॉब्लम का एक ऑप्शन शो हो जाएगा। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने बहुत सी रिपोर्ट्स सामने आ जाएंगी। तो दोस्तों आपने यहाँ से नीचे आ जाना है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो जाएगा रिपोर्ट वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा हाउ टू रिपोर्ट वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा रिपोर्ट साउंड चैलेंजेड वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने नो वाला एक ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने नो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा नीड मोर हेल्प वाला। तो दोस्तों आपने इसी ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे अपनी जो रिपोर्ट है वो यहाँ पे लिख लेनी है। तो दोस्तों मैं अपनी रिपोर्ट यहाँ पे लिख लेता हूँ। रिपोर्ट लिखने के बाद दोस्तों आपके सामने सेंड का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों आपने सिंपली इसे सेंड वाले ऑप्शन पे ही क्लिक कर देना है। तो दोस्तों आपके ये जो साउंड है वो 24 घंटे के बाद दोस्तों आपके अकाउंट पे शो हो जाएंगे। तो दोस्तों आप भी ऐसे ही रिपोर्ट लगा के ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो।